चलती ट्रेन से फेंक देने के बावजूद भी उसने एवरेस्ट शिखर पार कर लिया। जानते हैं सक्सेस स्टोरी ऑफ अरुणिमा सिन्हा। उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर में पैदा हुई अरुणिमा सिन्हा वो नेशनल वॉलीबॉल प्लेयर भी रह चुकी है। लुटेरों ने उनको चलती ट्रेन से फेंक दिया, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और तभी ट्रेन से फेंक देने के बावजूद उनका एक पैर गवा बैठी। लेकिन मैं विकलांग हो चुकी हूँ, लेकिन मैंने अपना हौसला नहीं खोया। ट्रेन की दुर्घटना के बावजूद उन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को भी पार कर लिया। इसे कहते हैं जिद। विकलांगता आपके शरीर में है चलेगा, लेकिन विकलांगता आपके सोच में नहीं होनी चाहिए।